तगार या बूरा बनाने के लिए 1 बाउल चीनी लेंगे, 1/4 बाउल पानी डाल देंगे। गैस फ्लेम लो रखेंगे और लो गैस फ्लेम पे चीनी मेल्ट होने देंगे। तो चीनी देखिए पिघल गई है। गैस फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसको इस तरह से चलाते रहेंगे। अब इसमें 1/2 टेबल स्पून देसी घी डाल देंगे। देसी घी डालने की वजह से इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और अगर थोड़ी बहुत गुठलियाँ पड़ भी रही हैं तो बहुत आसानी से टूट जाएंगी। मीडियम गैस फ्लेम पे चलाते हुए इसको गाढ़ा कर लेंगे। तो देखिए गाढ़ा हो गया है। गैस फ्लेम लो कर देंगे और लो गैस फ्लेम पे चलाते रहेंगे ऐसे। देखिए वाइट वाइट दिख रहा है और साइड में देखिए चीनी जैसा दिख रहा है। साइड में आपको दिख रहा होगा जमा जमा चीनी जैसा। तो गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको गैस से उतार लेंगे और कंटिन्यू चलाते हुए ठंडा करेंगे। इसको ठंडा करते रहेंगे और गुठलियाँ इसमें जो पड़ रही हैं उनको ऐसे दबा दबा के तोड़ते रहेंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत आसानी से बन जाता है तगार। और इसका यूज आप लड्डू में, पेड़ा में, बर्फी में, किसी में भी कर सकते हैं। जब ये ठंडा हो जाए तो एयर टाइट डिब्बे में करके रख लीजिए। तो इसको आप महीनों यूज कर सकते हैं, खराब नहीं होता है। इस तरह से प्रेस करते हुए गुठलियाँ तोड़ देंगे और ये जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा गुठलियाँ भी टूटती जाएंगी और ये व्हाइट कलर का होता जाएगा। देखिए कितना व्हाइट हो गया है। एकदम ठंडा नहीं हुआ है, अभी हल्का हल्का गर्म है। तो इसको हम चाल लेंगे ऐसे, मोटी जाली की चलनी लेंगे। और जो गुठलियाँ निकली हैं इनको फिर से पैन में डाल लेंगे और एक चम्मच लेंगे या फ्लैट कलछी लेंगे, उससे इस तरह से प्रेस कर देंगे तो सारी गुठलियाँ टूट जाएंगी। देखिए सारी गुठलियाँ टूट गई हैं। तो इसको फिर से प्लेट में डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी ये तगार बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। बहुत जल्द फिर मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। टेक केयर, बाय बाय।